इसका इंजन कंप्लीट रखा हुआ है, इसमें चढ़ाना है। इसमें गियर भी आएगा, देख सकते हैं। इसका एक गियर किया था, इसका देखो ये गियर किया था, चढ़ा भी दिया कंप्लीट फाइनली। ये सब भंगार में पड़ी हुई है, सब रिपेयर होंगी है। इसका टायर खोल रखा है, टायर निकाल रखा है इसका, और सही है सब। इसका भी इंजन किया था, इसमें अब टायर चढ़ेंगे और बैटरी रखो। 13 नंबर है इसका। अगर इसको नया लाएंगे, नया इंजन टांगेंगे इसमें।